वरुण पहली बार मैं रोड के फिनाले में कभी नहीं पहुंचा पहली बार है मेरा हां एक्चुअली एज अ कंटेस्टेंट भी फिनाले में नहीं पहुंचा था फर्स्ट टाइम इन द फिनाले और एक नहीं दो लोग हैं हां वही जो भी फिनाले दो कंटेस्टेंट के साथ पहुंचता है ना उसका लक थोड़ा खराब होता है Hey guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Roadies is over. Hamid is one. But what happened behind the scenes? Finale se pehle ek task tha, ticket to the finale. Lots of things to talk about. And today joining me is my little brother Varun Sood and his little brother Jayant. Let's get Varun on. Varun, what's up? What's up, bhai? How's it going, bro? Itne saalo baad. Good, bhai. How are you? Itne saalo baad Roadies pe phir se aaya. But you were on the main show. You know, after Roadies X2. You were always around, kabhi insider, kabhi coach, kabhi behind the scenes. It's great ki kuch saalo baad you stepped in as a leader, man. How did that feel? You know, that day we were on the next to the river, River Ganga, blessed you, blessed us, and you walked in wearing this three-piece suit. What was the feeling going on at that time? Before entering, I was actually very nervous. I still remember my flight that I was taking. I had the nerves. I was like, man, this is going to be big. Because I'm going to be standing next to people who have done so much in life and I'm going to be sharing the same stage with them. And I just have to like make sure that I take my team forward and I'm responsible enough to carry the entire legacy forward of the show. Yeah. But once I was there, it felt like home because the crew, you were there. I saw Prince Bhai, I saw Nikhil, I saw Neha. And it just felt like home. And within a second, I was like, you know what, I'm ready for this. मैं निखिल को बचपन से देख रहा हूँ यार. तेरे लिए तो बहुत ही ज़्यादा surreal हो गया होगा ना? मेरे लिए बहुत सही था because I still remember the first thing I did with MTV. Nikhil was there to manage the main event, and I was there like to manage the small events. And he was actually teaching me a lot of things about hosting and everything. I knew in my head that I have to compete with this guy and I have to go up against him. In a lot of different ways, like because Roadies is not about only doing physical tasks. It is also about taking a stand for your team. And if that team leader is kind of messing with your team, so you have to back up your team like that. Yeah. So I said, now I have to answer back and still be respectful in a certain way. Yeah. So constantly, I think day one was obviously constantly thinking about everything and making up situations in my head. Winning them obviously in here. धीरे धीरे you got used to it. But talking about your team, तुम्हारी team में थे Vipin, Nisha, Jayant and who else? Abhimanyu. But he wasn't like officially part of our team, but Abhimanyu was there. शुरू से you had a bond with him. जब ये teams decide, it was towards the end of the show. You thought you had a strong team here, right? You were very happy with your team. Even if people didn't consider my team the strongest, but I think the friendship was such that. I considered that element, the friendship element, to be the strongest element of my team. So I think I was very happy with my team. I was extremely happy. I was really glad that I got this team. Ek task hua jahan par ticket to the finale tha. There was Michael, Hamid, and Jayant, right? Three people. You were also involved in the task. Jaise shuru hua, Varun, this guy was in the lead. Gulel se isne sahi mara. He figured it out. Talk, talk, talk. आगे जाकर द सेकंड राउंड थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया बिकॉज़ द वे अदर पीपल वर जस्ट बांध रहे थे वो बांधकर आगे निकल गए बट बाय द एंड एवरीथिंग वाज ऑलमोस्ट इक्वल एंड देयर जो मटका आपने चुना उसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट था वो कम था यू वर वेरी अपसेट आई रिमेंबर आई केम एंड सैट नेक्स्ट टू यू वेरी इमोशनल आल्सो आई वाज एक्चुअली क्राइंग एट दैट मोमेंट बिकॉज़ आई वाजंट ब्लेमिंग एनीबॉडी बट आई वाज ब्लेमिंग माय लक आई वाज लाइक आई कुड हैव गॉन टू द थर्ड मटका मैं वहां जा सकता था मैं वहां क्यों नहीं गया लाइक इट्स जस्ट प्ले ऑफ लक यू डोंट चूज ऑल ऑफ दिस इट्स नॉट मेंट टू हैपन बट इट हैपेंस सो आई वाज जस्ट फीलिंग बैड दैट आई कुड हैव हैड अ चांस ऑफ टेकिंग बोथ माय गाइस टू द फिनाले एंड जस्ट बिकॉज़ ऑफ दैट वन थिंग नाउ मे बी नोबडी कैन गो टू द फिनाले सो आई वाज जस्ट लाइक गेटिंग स्केर्ड आई वाज फीलिंग बैड फॉर माय टीम इवेंचुअली जयंत डिड गो to the finale but I also want to know what Jayant is feeling during all of this so let's get Jayant on Jayant welcome to my YouTube channel hello sir namaskar kya haal hai good afternoon sir good afternoon Jayant kya haal hai badhiya sir aap kaise hain Jayant yaar bahut acha raha tera journey aur Varun mere ko abhi bhi tere bare mein bahut sari baatein batata hai tere sare dancing reels dikhata hai ki ye dekho itni mehnat kar raha hai यार वो जो टिकट टू फिनाले था उसमें तो आप हार गए लेकिन सेमीफिनाले में आपको जरूरत थी स्टार्स की
वेलकम टू द लास्ट डे ऑफ रोडीज रेवोल्यूशन शूट. ठोका ठाकी चल रही है. आज सेमीफिनाले है और फिनाले भी आज रात को है. इट्स गोना बी अ लॉन्ग डे. पर बहुत सारी चीजें होने जा, स्टार्स इन्वॉल्वड, लीडर्स, एक्स रोडीज, केज, द सेटअप इज प्रीटी कूल. एल भी है, एल मरवाना पड़ेगा. फिनाले में पहुंचने के लिए यू नीड 5 ऑफ दीस. अगर तो आपके गैंग लीडर के पास है तो सीधा बाहर केज से निकल के आप उनसे ले सकते हो, नहीं तो ये ढूंढने पड़ेंगे उसके अंदर, उस हे में. उस पे कौन मारेगा फट्टी? Once you get them, you come and put it here. Fix it. You fix it, you get 5 of this. Finale. Explain the task to the roadies. The सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जब टास्क एक्सप्लेन करें ना, ये लीडर्स, ये बेहुदा सवाल. सुनते ही नहीं हम. बेहुदा सवाल. आप बाहर इधर से ही लेके जा सकते हैं. ये इधर से नहीं निकालना. ये हाथों के स्लिट है. स्लिट से बाहर. स्लिट से बाहर आएगा. एंड में वहां से बाहर. ठीक है. यू हैव टू कंप्लीट. पहले कंप्लीट करो, फिर जो बच गए, जो जैसे ही खत्म हुआ आप दो स्टार देने की कोशिश करो. फाइनली रेन ने हमारा साथ दिया. टास्क खत्म हो गया, ब्रीफिंग बाकी है. पहुंच चुके हैं फिनाले में वरुण एंड निखिल. वरुण पहली बार आए, रफ्तार की टीम को लीड किया, फिर अपनी टीम बन गई वो थैंक्स टू रफ्तार नॉट कमिंग. यू नो द फिनाले, हाउ डज इट फील? इट फील्स अमेजिंग. मैं रोड के साल में कभी नहीं पहुंचा. पहली बार है मेरा. हां, एक्चुअली एज अ कंटेस्टेंट भी फिनाले में नहीं पहुंचा था. निक, फॉर द फर्स्ट टाइम यू रीच्ड फर्स्ट टाइम इन द फिनाले. मगर फिगर ये है कि जो भी फिनाले और एक नहीं दो लोग हैं. हां वही, जो भी फिनाले दो कंटेस्टेंट के साथ पहुंचता है ना, उसका लक थोड़ा खराब होता है. प्रिंस, आई नीड एडवाइस. व्हाट डू यू डू टू के एक को निकाल दो अभी. नेहा not in the finale this time. I'm inching back. I'm finally in the semi-finals. I'm inching semi-finals, back. Okay, good. By next this year. This is still a better performance than last year. Yeah, I like positive. Yes. Prince, how does it feel, yaar? No pressure. Now you'll enjoy. Ab tu aur main ek saath picnic kar sakte hain. Ab coffee piyenge. Finalists perform karke Michael, Jayant और पिकनिक मनाते हुए हामिद पहले परफॉर्म करे. वो तो चलो क्या यार. गुलेल, वेल फॉट गाइस, वेल डन. दोबारा मौका मिला इन दोनों को. हार्ड लक गाइस, हार्ड लक. प्राउड ऑफ यू गाइस. बट इट इज टफ टू लूज इन अ सेमी फाइनल, बट दीज गाइस वर अमेजिंग. आपको एक स्टार दिया विपिन ने, उस टाइम पर आपकी क्या फीलिंग? Yes, तो मैं तो सर, मेरे पास कोई वर्ड नहीं था. मुझे विश्वास नहीं था कि वो मेरे अपने आगे ले जाके वो खुद मेरे लिए स्टार देगा. और ये सर बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आप जर्नी में जीतने के लिए आए हो और वो खुद स्टार मुझे दिया, तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी था. मैंने जो स्टार्टिंग से बना के रखा था वो दोस्त मेरे आज साथ दिए, उसके लिए मुझे बहुत खुशी हुआ. तो वो टिकट टू फिनाले में जो हार थी वरुण, इट डिडंट मैटर बिकॉज नाउ फिनाले में तीन लोग थे, हामिद, माइकल और तुम्हारा जयंत, तो वो बराबर हो गया. बट इन अ वे यू सॉ सम ग्रेट कैरेक्टर इन योर ओन टीम. जैसे मैंने आपको कहा था कि मेरी टीम का मेन एलिमेंट था फ्रेंडशिप. इनका बेस्ट पार्ट ये था कि ये लोग चिल्ला चिल्ला के बोलते नहीं थे कि हाँ हम लोग दोस्त थे. हम ये लोग दिखाते थे अपने एक्शन से. एंड आई एम ग्लैड इन लोगों ने बाहर भी दोस्ती मेंटेन रखी है. तो आई लव द फैक्ट कि ये लोग बहुत सेल्फलेस थे. ये लोग थे कि हम में से कोई भी जीते. आगे बढ़ते हैं यार, फिनाले में जयंत, आपने बाकी दो का फिनाले अब देख लिया राइट. मुझे लगता है कि चूक की जगह हुई है, लेकिन वो तो मैं वहां पे था, पर आपके हिसाब से चूक कहां पर हुई? सर मेरे हिसाब से तो चूक फर्स्ट स्टेज में हुआ, जहां पे मुझे लग रहा था कि ये स्टेज मेरे लिए बना हुआ है. आप तो उसके यार, जब हामिद ने किया तो उसने एक प्रकार से एक रेगुलर स्पीड में सब कुछ कर लिया. जब आपकी बारी आई और आप पहले स्टेज में अड़ गए ना, तो मैंने कोई बात नहीं, मैं आपको ऊपर से बोल रहा था कम ऑन जा, एक एक करके जाओ, दोनों को एक साथ मत करके. और उसके बाद जब आप गिरे पीठ के बल तब क्या चला आपके बाद? कसके लगी थी सर, बहुत कसके लगी थी मेरे को. उस वक्त मुझे लगा था बस मुझे पार करना. गिरने के बाद भी मैं फिर से रिपीट किया. मेरे दिमाग में सर पर एक ही चीज चल रहा था ना, मुझे ये टास्क जैसे मैं स्टार्टिंग से डीसी केस से करता आया हूँ, हर टास्क में अपना बेस्ट देता आया हूँ. और मैंने टास्क करने से पहले भी वरुण सर से बात किया था कि सर ये स्टेज है ना, मैं यहाँ तो आराम से निकल जाऊंगा, तुरंत निकल जाऊंगा, क्योंकि ये मेरे लिए बना हुआ बैलेंसिंग का है, मैं कर लूंगा. तो ये सर लगा कि ये टास्क मैं जीतने वाला, मतलब फाइनल में जीतने वाला हूँ, रोडीज का टैग जीतने वाला हूँ. बट कोई बात नहीं, भगवान की कृपा है, यहाँ तक जर्नी मैंने कंप्लीट किया. पूरी जर्नी की आपने यार. एक्चुअली एम रोडीज में यही कहता हूँ मैं लोगों का कि शुरू से लेके एंड में जर्नी कंप्लीट करो.
और जितने ज्यादा लोग आपको प्यार करते हैं वो बढ़ते रहे बस, हर हर एपिसोड में ज्यादा लोग आपसे जुड़े। अभी कैसा लग रहा है यार, तुम्हारे इंस्टाग्राम वगैरह सोशल मीडिया पे कुछ हलचल मच रही है कि नहीं? मच रही है सर, हलचल मच रही है, लोगों का मैसेज आ रहा है, कुछ कुछ काम भी मिल रहे हैं तो खुशी मिलता है सर। दो तीन लाइंस बताओ कि वरुण तुम्हारे लिए क्या है, क्या सोचा था और क्या चल रहा है आजकल? वरुण सर को हमेशा टीवी में देखता है, उन्होंने काफी शो करा है और उनको देखना और वहां पे जो ऋषि केस में उनका एंट्री करना, मुझे ऐसा फील ही नहीं हुआ ना सर कि मैं अकेला हूँ, लगा एक बड़ा भाई मेरे साथ में, सच्ची प्रॉमिस बता रहा हूँ, एक बड़े भाई मेरे साथ में, क्योंकि मैं जो टास्क हारता भी था ना तो सर ऐसा करते थे कि नहीं जैन कोई बात नहीं भाई, ये टास्क कोई बात नहीं, हार गए हार गए, हार जीत लगी रहती है, तूने अपना बेस्ट किया, तू खुश है ना, तू परफॉर्म करने के लिए आया जर्नी जी और कुछ नहीं चाहिए। When you don't win yourself is one thing, but was Jayant's loss as heavy as the other ones or what was it like? वो जो एक मोटिवेशन रोटीज का कि लाइफ में कुछ ऐसा एक्सपीरियंस करेंगे जो पहले कभी नहीं किया, कुछ सीखा, जयंत ने वो पूरी जर्नी में सीखा कुछ ना कुछ एंड एक्सपीरियंस किया, सो आई वाज वेरी हैप्पी विद दिस जर्नी। मैं बिल्कुल डिसअपॉइंटेड नहीं था, उस टाइम पे थोड़ा बुरा लगता है पर उसके बाद आई वाज रियली हैप्पी कि ही इज मेंट टू डू बिगर थिंग्स इन लाइफ एंड आगे भी बहुत कुछ इसको करना है, यहाँ से जो सीख लिए आगे जिंदगी में अप्लाई करेगा वो। आई टोल्ड एवरीबॉडी एक्चुअली, मैंने विपिन को भी मैंने बोला, मैंने अभिमानी को बोला, मैंने जयंत को बोला कि मैं आज तक एक शो नहीं जीता, शो का मेन मोटिव होता है कि हाँ मैं नहीं जीता, पर शो का मेन मोटिव ये नहीं होता कि आप जीत जाओ, शो का मेन मोटिव ये होता है कि आप यहाँ से कुछ सीखो, आप लोगों का प्यार इकट्ठा करो और आगे जिंदगी में जीतो। ये आपने मुझे बताया था कि शो जीतना एक बात है, किसी और ने बोला है ये मेरे जैसे मेरे लीडर ने मुझे बताया था कि शो जीतना एक अच्छी चीज है, बहुत बढ़िया चीज है, पर लाइफ में जीतना इंपॉर्टेंट है। जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल पे, मेक श्योर यू गो एंड यू सब्सक्राइब टू जयंत्स YouTube चैनल, जयंत के YouTube चैनल का डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, और जयंत यादव 08 इज जयंत्स Instagram हैंडल, गो एंड फॉलो हिम राइट नाउ। जो तुम्हारा एम है ना उससे नजर हटाना मत, ठीक है, और कुछ गाइडेंस चाहिए होगी बिल्कुल बड़ा भाई यहाँ पे और उसका बड़ा भाई भी यहाँ पे, सेम कोई टेंशन नहीं है। Have fun. If you guys like this video, make sure you subscribe to the channel, give it a thumbs up, and also go follow Varun Sood on Instagram, and Varun has a YouTube channel with Divya, it's called Divya Varun, uska link bhi description mein, subscribe to Varun's channel, don't forget, is channel ko bhi subscribe to Varun's channel, don't forget, comment below, aap jitna comment karoge utna YouTube usko aage push karega, so don't forget to comment and like. All right, bye guys, stay safe, stay home, stay safe, otherwise if you go out wear a mask, best of luck. See you soon. Bye, sir. Bye, brother. Bye.